हेलो। हाँ जी भल्ला जी, नमस्कार जी। नमस्कार जी। सर वो थोड़े दिन पहले बात हुई थी ना आपसे हाँ जी, हाँ जी। कोल्ड एंड कफ के बारे में। हाँ जी। सर वो ठीक तो हो गया था, अब थोड़ा सा ना हल्का सा फीवर आ रहा है। अच्छा, कब से? आज सुबह। कितना पानी चल रहा है? कल सुबह हाइड्रेशन की थी। कल 2-2.5 लीटर के आसपास में किया था। आज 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 वही 600 ml पर डे। तो फीवर कितना है? फीवर 99। और 99। थोड़ा सा हेडेक है, और गले में ना जैसे या तो मेरे मेरे से शायद वो ब्रश करते टाइम ब्रश ना लग गया हो, वैसे मीन्स कोई वो रेशे वाली फीलिंग नहीं है। चेस्ट भी क्लियर है, सांस भी ठीक है। 99 है तो मेरे ख्याल से इसको 600 को ही कंटिन्यू कर लीजिए। कल तक ठीक हो जाना चाहिए। ओके। और इसे हेडेक का भी सर हो जाएगा ठीक? हेडेक है, थोड़ा सिर भारी सा। कितनी देर से? आज सुबह से ही है एक्चुअली ना। मेरा नीचे वाला जो बीपी होता है वो तो ठीक हो गया, वो 75-70 के आसपास रहता है। ऊपर वाला 140 से नीचे नहीं आता अभी। 140-135। उसकी कोई बात नहीं, उसकी वजह से सर दर्द नहीं है। पर वॉक इन रेस्ट भी कर रहे हैं आप? वॉक एंड सर सुबह की थी एक टाइम। तो उससे फर्क नहीं पड़ा? उससे नहीं, कोई इतना नहीं पड़ा। एक बार और करके देख लीजिए 1 घंटे के लिए। ओके, अभी उससे कर ठीक लेता हो हूँ। जाना चाहिए। ठीक है। वो थोड़ी ना जैसे मैंने आपको बोला था कि पहले एंग्जाइटी थी थोड़ी। हम्म, वो दिमाग ना जैसे फिर से पीछे की तरफ चलने लगता है। हम्म। वो फीलिंग थोड़ी उस टाइप की फीलिंग आ जाती है, पता नहीं क्या हो गया, परेशान सी। देखो, एक बार वॉक इन रेस्ट करके तो 1 घंटा एक्स्ट्रा कर लो और उससे थोड़ा सा ठीक हो जाना चाहिए। ठीक है और सर। थोड़ा सा बढ़ा के रखो, 2-3 दिन के लिए 2 घंटे की जगह 3 या 4 घंटे करके देखो। ठीक है सर। ठीक ठीक सर। है। ठीक सर, थैंक यू।